क्या आप किसी ऐसे ट्रेन स्टेशन की सैर करना पसंद करेंगे जहां बहरी कजाकों का लूटा हुआ खजाना छुपा हो तो फिर देर कैसी आइए चलते हैं एम्स्टरडैम मरकजी ट्रेन स्टेशन हॉलैंड, सफर कहानी शारक अली साइक्लो ट्यूलिप्स और दुनिया को पहली स्टॉक एक्सचेंज देने वाला शहर एम्स्टरडेम फ्री मार्केट इकोनॉमी के बानी मोहमजूद ताजरों का शहर एम्स्टरडेम मैं और मोना घूमते घुमाते इसकी दिलकश गलियों से गुजरकर सेंट्रल ट्रेन स्टेशन की जानब बढ़ रहे हैं। लेकिन इस स्टेशन के सामने की महल इमारत और उसके अकबी रुख की जदीद इमारत के सामने मरकजी नहर किनारे का हसीन मंजर इसकी तारीख फन तामीर और सरासर जुनून के अजीब और गरीब इम्तजाज से बनी इसकी गहमा गहमी इसे एक मुनफरद मकाम बना देती है स्टेशन के पिछले मरकजी दरवाजे से बाहर आइए तो साइकिलों की एक फौज आपका इस्तेमाल करती है जरा बद एहतियाती से साइकिल ट्रैक कबूर करने की कोशिश कीजिए तो लगेगा कि लाखों साइकिलों ने एक साथ हमला कर दिया है हमने जीब्रा लाइन की मदद से इस साइकिलों के बहते रेले को पार किया इमारत के पिछले रुख पर वाकई एम्स्टरडेम की मरकजी केनाल जो फिर समंदर से जाम मिलती है अब हमारी नजरों के सामने है नीले शफाफ पानियों में आती जाती फेरियों छोटी बड़ी कश्तियों और बड़े क्रूज शिप्स की आमदो रफ्त बेंचों पर बैठे बेफिक्रे आइसक्रीम खाते नर्म समरी हवा से लुत्फंदोज होते सयाह आती जाती फेरी के सुरीले भूकू इस कदर दिलकश मंजर के आखें बेअतबारी से फैल जाए मुड़कर देखिए तो स्टेशन की जदीद इमारत जैसे आर्किटेक्चर का कोई शाहकार हो लगता है किसी माहिर तमीरत ने ममासिल टुकड़ों के साथ किसी जिक्सो पजल से इल्हाम हासिल किया है गोथिक निशात सानिया और मुस्तबिल के लम्स के अनासर और झलकियां इस इमारत और मंजर में साफ झलकते हैं जब मैं स्टेशन के बैरूनी हिस्से पर हैरान हो चुका तो उसकी तारीख के बारे में सोचने लगा ये ट्रेन स्टेशन अट्ठारह में तामीर हुआ और अवाम के लिए खोला गया इसके बाद से इसने एडवेंचर रोमांस और कभी कभार रास्ता भटकते सयाहों की लातादाद कहानियों का मुशाहिदा किया होगा लेजेंड यह है कि ये स्टेशन कदीम कजाकों के खजाने की जगह पर बनाया गया था शायद ये बात मुसाफिरों के अंदर और बाहर भागते जुनून की वजाहत करती है शायद वो इस उम्मीद पर बेचैन हो कि कब छुपी सोने की ईंट से वो ठोकर खाएं जिंदगी अक्सर तब्दील हो जाए स्टेशन में दाखिल होते ही हम आवाजों की सिंफनी में डूब गए आने और रवाना होने वाली ट्रेनों की तालियां ब्रेकों की आवाज़ और बेशुमार जबानों में मुसाफिरों की गुफ्तु और ऐलानात की आवाज ने एक ऐसी गहमा गहमी पैदा कर दी जो एक हैवी मेटल और को शर्मिंदा कर सकती है स्टेशन में घूमते हुए हमने छुपे ऐसे कोनों को दरियाफ्त किया जो मंतक के खिलाफ वर्जी करते नजर आते थे यहाँ एक खुफिया सीढ़ी वहाँ एक पुरस्कार दरवाज़ा कौन जाने कहाँ तक ले जाता है ये गोया ऐसी भूल भूलैया थी जो किसी छुपे खजाने की सिम ले जाती हूँ एम्स्टरडेम का ट्रेन स्टेशन सिर्फ नपलो हमल का मरकज नहीं है ये फन तामीर का शाहकान भी है इसका निराला मिजाज हंगामा खेज साइकिल पार्किंग और आवाजों की कैकोफोनी इसे किसी भी सयाह के लिए मुनफरद तजर्बा बनाती है आप जब कभी भी एम्स्टरडेम में हो तो सेंट्रल स्टेशन का सी फ्रंट व्यू देखना न भूलिए और फिर ये भी तो हो सकता है कि आपका पैर समुद्री डाकुओं के पुशीदा खजाने से टकरा जाए सफर मुबारक